الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وقال الله تعالى في مقام آخر إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم وَمَنْ دَخَلَهُ كَانَ آمِنًا وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ مَنِ اسْتَطَاعَ إِلَيْهِ سَبِيلًا سُبْحَانَ رَبِّكَ رَبِّ الْعِزَّةِ عَمَّا يَصِفُونَ وَسَلَامٌ عَلَى الْمُرْسَلِينَ وَالْحَمْدُ لِلَّهِ رَبِّ الْعَالَمِينَ اللَّهُمَّ صَلِّ عَلَى سَيِّدِنَا مُحَمَّدٍ وَعَلَى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل اور یاد کرو اس وقت کو جب ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام اللہ کے گھر کی بنیادیں کھڑی کر رہے تھے. بیت اللہ اللہ رب العزت کا گھر ہے, اللہ رب العزت کے ہاں اس کا اتنا مقام ہے کہ جب اس کو تعمیر کیا گیا تو اللہ تعالیٰ نے اس موقع کا تذکرہ قرآن مجید میں کیا, یاد کرو اس وقت کو. ایک عام سا دستور ہے کہ اہم باتوں کو یاد کیا جاتا ہے, تاریخ بنا دیتی ہیں جو سنگ میل کی حیثیت رکھتی ہیں, ایسی باتیں یاد کی جاتی ہیں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تم یاد کرو اس وقت کو جب ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے اسماعیل علیہ السلام گھر کی بنیادوں کو کھڑا کر رہے تھے. اب اس آیت مبارکہ میں ہمارے لیے بہت ساری غور کرنے کی باتیں ہیں. سب سے پہلی بات کہ اس گھر کو بنانے میں پہلے تذکرہ کیا ابراہیم علیہ السلام کا اور بعد میں تذکرہ کیا اسماعیل علیہ السلام کا. حالانکہ اسماعیل علیہ السلام گارا بناتے تھے, پتھر لاتے تھے, بوجھ اٹھاتے تھے, فزیکلی زیادہ پین سٹیکنگ ان کی تھی, مگر کام کا انتصاب اللہ نے بڑوں کی طرف کیا. تو ہمیں ایک سبق دے دیا گیا کہ دیکھو تم مسجدیں بناؤ گے, مدرسے بناؤ گے, کام چلاؤ گے تو کام تو ینگ ہی لوگ کریں گے, لیکن جب اس کی نسبت کا وقت آئے گا تو پریفرنس بڑوں کو دی جائے. تو چھوٹوں کو ایک بات سمجھا دی کہ یہ نہ ہو کہ تم کہو کہ ہم اتنا کام کرتے ہیں اب ہمارا نام بھی آنا چاہیے. ان کو کہا کہ تم کام کرتے ہو, تمہیں کام کا اجر چاہیے, اجر ملے گا. تو ہمیشہ کام چھوٹے کریں لیکن عزت کے تاج بڑوں کے سر پہ باندھیں, یہ قرآنی اسلوب ہے. اس کی برکت کیا ہوگی کہ اللہ تعالیٰ پھر ان چھوٹوں کو بھی اپنے وقت کا بڑا بنا دیں گے. آج ہماری لڑائیاں کیوں ہوتی ہیں, ادارے بنتے ہیں, کچھ وہ ہوتے ہیں جنہوں نے ابتدا میں قربانیاں دی ہوتی ہیں اور پھر کچھ عرصے کے بعد نوجوان لوگ آ جاتے ہیں. اب وہ نوجوان لوگ اپنا نام چاہتے ہیں,
ये बुनियाद बनती है उसमें खराबी की। तो देखो कुरान पाक की आयत ने किस तरह पत्ता साफ कर दिया, और फिर इस आयत की, इस घर की जो तामीराती खूबियां थी वो गिनवाई जाती नहीं, उसकी तरफ कोई कलाम ही नहीं किया कि ये घर इतना खूबसूरत है, इतना बड़ा है, इतना फला है। सिर्फ तज़करा किया, और तज़करे के बाद फिर काम की बात आगे कही क्या कि इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब इसको बनाया था तो उसके बाद उन्होंने ये कहा था रब्बना तकब्बल मिन्ना। अब यहां भी हमारे लिए एक सबक है कि हम जो भी काम करें हम लोगों के सामने उसके राग मत अलापते फिरें, हमने ये किया, हमने वो किया, ये हम ही तो मुसीबत होती है। तो इसमें पढ़ने की बजाय असल ज़हन में इस बात का डर रहे कि अल्लाह जो किया है ये आपको पसंद भी आ जाए। और अल्लाह को पसंद आने का दूसरा माना अल्लाह कबूल कर ले। तो देखिए इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फौरन दुआ मांगी, अल्लाह इस मेहनत को, इस मेरी कोशिश को आप कबूल कर लीजिए। तो हमें भी हर वक्त ये फिक्र रहनी चाहिए कि हम दुनिया में जो भी काम करें उस काम में हमारी नीयत यही हो कि ये मेरे अल्लाह के यहां कबूल हो जाए। अगर अल्लाह के यहां कबूल ना हुआ तो फिर उस अमल का फायदा क्या हुआ। तो रब बना तो कबल में, अब मिसाल के तौर पे हम लोग हज के सफर पे आए हैं, ये हज का सफर जिंदगी का एक अनमोल सफर होता है। हम इस वक्त अपनी जिंदगी का प्राइम वक्त गुजार रहे हैं। एक टाइम होता है ना जब अल्लाह ताला की नेमतें किसी बंदे पर बारिश की तरह बरस रही होती हैं, ऐसे वक्त को अगर वो बंदा अपने लिए कैश करवा ले, फ्रूटफुल कर ले, तो बहुत कामयाबी पा जाता है। और अगर गफलत का मर्तकब हो तो बड़ी खैर से मालूम हो जाता है। तो आप यूं समझिए कि हम इस वक्त अपनी जिंदगी का बेहतरीन वक्त गुजार रहे हैं। अल्लाह ने हमें एक मौका दे दिया कि भाई लूटो, लूटने का वक्त है। तो इस वक्त को हमें बहुत सोच समझ के गुजारना चाहिए। जब बंदा फिक्रमंद होता है तो फिर इसको आमाल की फिक्र होती है, और फिक्रमंद नहीं होता तो बस 7 फेरे घर के लगाए और उसके अलावा 70 फेरे बाजार के लग रहे होते हैं। उसको कबूलियत दुआ की जगहों का पता नहीं होता हाजी साहब को, लेकिन बाजार की घड़ियों की तमाम कीमतों का पता होता है। हमारा असल मकसूद यहां आना, अपनी इस्लाह, अल्लाह को मनाना, कुछ मान के जाना, कुछ मनवा के जाना, ये जरा समझिएगा। एक है कि हम अल्लाह से मनवाएं, अल्लाह ये दुआ, ये दुआ, ये दुआ, ये जरूरत, ये काम, ये है मनवाना, हम मनवाएं भी। मगर उस मनवाने से पहले एक काम है और वो है मानना कि हम कुछ माने भी सही। मानना क्या कि या अल्लाह हमसे बहुत कोताहियां हुई, बहुत गफलतें हुई, बहुत गुनाह हुए, हम तस्लीम करते हैं, हम मानते हैं, और ये भी मानते हैं कि आज हम तौबा करके आइंदा आपके हुक्मों वाली जिंदगी गुजारेंगे। पहली बात को जब हम मान लेंगे तो नतीजा ये होगा कि दूसरी बात अल्लाह ताला मान जाए। अच्छा मेरे बंदे, तू मेरे साथ सुलो करने आया है ना, मेरे घर में आया है चल के, और चल के आने वालों का तो दुनिया वाले भी लिहाज कर लेते हैं। हमने देखा है अपनी जिंदगी में कि दुश्मन चल के आ गया दरवाजे पर तो लोग उसके साथ दुश्मनी खत्म कर देते हैं, कहते हैं चल के आ गया,
तो भाई हम भी चल के आए बैठे हैं ना, अब अल्लाह से मांगे। अल्लाह बड़ी दूर से आए हैं, बड़ी देर से आए हैं, बड़ी दूर से आए हैं और बड़ी बड़ी देर से आए हैं। अल्लाह आपको मनाने के लिए आए हैं, राजी करने के लिए आए हैं। तो जब इस तरह से हम खुद भी सच्ची तौबा की नियत करेंगे और फिर अल्लाह ताला से दुआएं करेंगे तो रब्बे करीम की रहमत छम छम बरसे। यही हज बाज लोगों के लिए अल्लाह के कुर्ब का सबब बनेगा, उनके लिए हज्जों के रास्ते खुल जाएंगे, उनके लिए खैर के रास्ते खुल जाएंगे। और यही हज बसा औकात बंदे के लिए दूरी का सबब बन जाता है। हजरत ख्वाजा अब्दुल मालिक सिद्दीकी रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि हज या तो मबरूर होता है यानी मकबूल, या मरदूद होता है, या मबरूर होता है या मरदूद होता है। फरमाते थे कि हज मबरूर यानी कबूल हो गया, नेकी वाला हज। इसकी पहचान ये कि बंदे के दिल में खशियत इलाही बढ़ जाती है, मोहब्बत इलाही बढ़ जाती है, जिंदगी नेकी पर आ जाती है, इंसान और दीन के करीब हो जाता है। ये हज मबरूर की निशानी है। और हज मरदूद की निशानी ये कि इंसान हज करके तो लौटता है मगर उसके अंदर की हालत बिल्कुल तबाह हो चुकी है। इसलिए आप देखें कि हज करके भी इंसान की जिंदगी में कोई तब्दीली नहीं आती। दुकानदार के पास बंदा आया और उसने बात करते हुए उसकी कोई चीज उठा के खा ली। उसने कहा हाजी साहब ऐसा ना करो। वो बड़ा हैरान हुआ। उसने कहा यार तुझे कैसे पता कि मैं हाजी साहब हूं। उसने कहा इतनी दीदा दलेरी से जो बंदा बगैर इजाजत किसी की चीज इस्तेमाल करे हाजी के सिवा कोई दूसरा नहीं हो सकता। तो हज अगर कबूल ना हो तो बंदे की यह हालत हो जाती है कि इस तरह दीन से दूर हो जाता है, और अगर कबूल हो तो फिर अल्लाह ताला की मोहब्बत खशियत दिल में आती है, इंसान और ज्यादा मुत्तकी परहेजगार हो जाता है। तो हम कोशिश ये करें कि इस हज को हम हज मबरूर बना के जाएं, और वो खुद ब खुद नहीं बनेगा। जैसे एक खाके के अंदर रंग भरना हो तो वो खुद ब खुद नहीं भरे जाते, भरने वाले को मेहनत करनी पड़ती है, फिर देखने वाले को पसंद आता है। हमें भी ये खाका मिल गया है, अब इसमें हम अपने तकवा से, अपने जिक्र से, इत्तबाए सुन्नत से, दुआओं से हम इसमें रंग भर दें कि हमारे मालिक को ये पसंद आ जाए। तो इसलिए ये वक्त हमारी जिंदगियों का बड़ा अहम वक्त है। ये हार जीत का मौका है। हार ऐसी कि इस जैसी हार दुनिया में हो नहीं सकती। वो कैसे भाई? कि खुदा के घर से खाली जाए। इससे बड़ी बदबख्ती क्या हो सकती है? किसी दुनियादार के दरवाजे से खाली आ जाए, किसी सखी के दरवाजे से खाली आ जाए, कोई बात नहीं, ये तो खुदा का घर है। जो खुदा के घर से खाली गया उसके लिए दुनिया में कोई दूसरा दर नहीं। तो हार ऐसी कि ऐसी हार मुमकिन नहीं, और जीत सुभान अल्लाह, जीत ऐसी कि उस जीत के बाद जितना बोझ गुठाओं का गुनाहों का लेके आया था सब नेकियां बना के वापस कर लिया जाएगा। बंदे तेरे बुरे आमाल को हमने तेरी नेकियों में तब्दील कर दिया। तो जीत भी अजीब। इसलिए हम इस वक्त को सही आदाब के साथ, जिक्र के साथ, शरीयत सुन्नत की इस्तेकामत के साथ गुजारने की कोशिश करें। आए हुए तो हैं ही सही, हमने वतन छोड़ा, कितने लोगों ने बीवी बच्चों को छोड़ा, अजीज अकारिब को छोड़ा, अपने काम कारोबार को छोड़ा, तो भाई ये सारी कुर्बानियां हमने किस लिए दी हैं?
इसलिए नहीं है ना कि हम अपने अल्लाह को मना लें और नेमतों की अल्लाह से जो है वो दुआएं करें और अल्लाह ताला की खुशी को हासिल करने वाले बन जाए। तो इस लिहाज से ये वक्त हमारा बहुत अहम है। बैतुल्ला शरीफ अल्लाह रब्बुल इज्जत का घर कहलाता है, इसको कहते हैं काबा। काबा का लफ्ज है मुकाब से। मुकाब कहते हैं छह साइड वाली चीज को। चुनाचे आप अगर देखें तो चार साइडें इसकी चारों तरफ ऊपर और नीचे छह साइडें बन गई, इसलिए इसको मुकाब से काबा कहते हैं। ये अल्लाह का घर है। अल्लाह का घर कैसे? कि अल्लाह ताला ने अपनी जाती तजल्लियात इसके ऊपर डाली, अपनी जाती तजल्लियात इस घर के ऊपर अल्लाह ने डाली। लिहाजा हम जो सजदे करते हैं ना, असल में तो उन तजल्लियात की तरफ सजदा हो रहा होता है, समझे? उन तजल्लियात की तरफ सजदा हो रहा होता है। अब अगर इस घर के पत्थर को कोई यहां से हटा दे तो बैतुल्ला फिर भी यही जगह, चाहे कोई एक पत्थर भी नहीं मगर बरकत यही रहेगा, चूंकि तजल्लियात यहां वारिद हो रही है। तो ये तजल्ली है, तजल्ली गाह है अल्लाह रब्बुल इज्जत। उसकी वजह क्या हुई? वजह यह हुई कि दुनिया में इंसान जब किसी से मोहब्बत करता है तो उसका जी चाहता है कि मैं अपने महबूब से मिलूं, उसको देखूं, उसके पास वक्त गुजारूं। हमारा महबूब हकीकी अल्लाह रब्बुल इज्जत है और वो हमारे क्यास से बला, गुमान से आला, हमारे ख्याल से भी आला, हम सोच भी नहीं सकते उसके बारे में। तो फिर जी चाहता है कि मोहब्बत के जज्बे को पूरा कैसे करें। इसी पर तो शायर ने कहा था, कभी ऐ हकीकत मुंतजर नजर आ लिबास मजाज में के हजारों सजदे तड़प रहे हैं मेरी जबीने नियाज में। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अगर हमें वैसे ही हुक्म दे दिया होता कि तुम नमाज पढ़ो, अपनी मोहब्बत का इजहार करो, तो हम तो कंफ्यूज हो जाते। अल्लाह हम मशरक की तरफ रुख करें, मगरिब करें, शुमाल करें, जनूब करें, किधर करें? अल्लाह ताला ने एक घर बता दिया, अब पूरी दुनिया के मुसलमानों के लिए उसकी तरफ रुख करना आसान, जिधर भी हो उस घर की तरफ रुख करो, तो काम आसान हो गया ना। फिर फरमाया कि देखो जिस तरह आशिक अपने महबूब के घर खुशी खुशी चल के आता है, मस्तानावार चल के आता है, तुम भी जरा मस्तानावार चल के आओ। अल्लाह क्या करें? तो मैं देखो जो आशिक होता है ना उसको अपने जाहिर की कोई परवाह नहीं होती, लिहाजा तुम जो ये ऊंच नीच के कपड़े पहने हुए हैं ना इसको उतारो और बस दो चादरों में लिपट जाओ, जैसे कफन में मुर्दे को लपेट देते हैं तुम भी कफन में लिपट जाओ। और फिर फरमाया कि उसके बाद तुम ये काम करो कि मेरे घर की तरफ चलो, एहराम बांधकर, और फिर नारा लगाओ जैसे महबूब की मोहब्बत में मुहिब नारे लगाता है। अल्लाह कौन सा नारा लगाए? फरमाया तल्बीहा पढ़ो, लब्बैक अल्लाहुम्म लब्बैक, हाजिर हूं ऐ मेरे परवरदिगार, मैं हाजिर हूं। अब है ना ये मस्ताना नारा, महबूब की तरफ इशारा। अल्लाह ताला को ये तल्बीहा पढ़ना बहुत पसंद, हत्ता के नबी अलैहिस्सलाम जब हिज्रतुल विदा के लिए तशरीफ लाए तो शुरू में सहाबाए कराम रज़ियल्लाहु अन्हुम आहिस्ता तल्बीहा पढ़ रहे थे, हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम नाजिल हुए
और उन्होंने अर्ज किया कि अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला चाहते हैं कि ये ऊंचा तल्बीहा पढ़े। इस मकसद के लिए जिब्रील अलैहिस्सलाम आए। सहाबे कराम ने फिर उसके बाद खूब तल्बीहा पढ़ना शुरू किया। फरमाते हैं इतना कसरत से हम तल्बीहा पढ़ते थे कि हमारे मुंह खुश्क हो जाते थे। लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक, लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक, इन्नल हमदा वन नेमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। जैसे कोई महबूब की तारीफें करता नहीं थकता, हाजी जो तल्बीहा पढ़ रहा होता है उसकी यही हालत होती है, वो अपने महबूब की तारीफें करते नहीं थकता। और मुहिब को जैसे अपनी तारीफें सुन के खुशी होती है, अल्लाह ताला को हाजी की जुबान से तल्बीहा सुनकर खुशी होती है। हदीस पाक में आता है कि ऐसे भी लोग होंगे जो दुनिया में हज के लिए आ रहे होंगे और इसी हाल में उनकी वफात हो जाएगी, एक्सीडेंट हो गया, कोई वजह बन गई। फरमाया कि अल्लाह ताला उनको क्यामत के दिन इस तरह खड़ा करेगा कि वो इसी हालत में तल्बीहा पढ़ते हुए अल्लाह के सामने खड़े होंगे। तो देखिए ये क्या अजीब अमल है तल्बीहा का पढ़ना। अल्लाह ताला ने अपने घर की तरफ बुलाया, मेरे बंदो आओ मेरे घर की तरफ। चुनाचे उसूल की बात यह है कि रमजान काम का महीना, रमजान काम का महीना और जुल्हज्जा इनाम का महीना। जिन लोगों ने रमजान खूब गुजारा, मेहनतें की, इबादतें की, अल्लाह ने उनको अपने घर की तरफ बुलाया, आओ मेरे घर की तरफ इनाम पाने के लिए। हम भी तो देखते हैं कि जिनको मुल्क में इनाम देना होता है उनको सेक्रेटरिएट, प्रेसिडेंट सेक्रेटरिएट, प्राइम मिनिस्टर सेक्रेटरिएट बुलाया जाता है, आओ जी आपको शील्ड देंगे। सुभान अल्लाह, अल्लाह ताला भी अपने बंदों को अपने घर की तरफ बुलाता है, आओ भाई मोहब्बत की शील्ड यहां से लेके जाओ, मेरे साथ अपनी मोहब्बत का इजहार तुमने किया, अब आओ ना देखो मैं तुम्हें कितना नवाजता हूं। तो ये सफर इश्क व मस्ती का सफर है और इसकी वजह से इंसान अपने मालिक के करीब से करीब तर हो जाता है। यहां एक नुक्ता ज़हन में रखें कि हज माल के जरिए नहीं होती, आमाल के जरिए से होती है। दुनिया में बड़े माल पैसों वाले हैं, हज की तौफीक नहीं होती। मुझे एक बंदा मिला न्यूयॉर्क में, इतना अमीर आदमी कि वो हर महीने अपनी बीवी को जेब खर्च के तौर पर 10 लाख रुपया देता था। उसने खुद कहा कि 1 मिलियन रुपए में हर महीने अपनी बीवी को जेब खर्च देता हूं। और उस बंदे ने हज नहीं किया था। इतना माल पैसा कि अगर वो चार्टर्ड जहाज बुक करवाता ना अपने लिए, तो वो वहां से चले आके अपना हज करके वापस जाए, इतना पैसा है। और तौफीक ही नहीं हुई। कितने अमीर कबीर लोग यूरोप के चक्कर लगते हैं, वहां की शहरें होती हैं और बैतुल्लाह की तरफ तौफीक ही नहीं होती। अल्लाह अकबर कबीरा, ये अल्लाह की तरफ से है। हमें एक जिंदगी में तजर्बा हुआ और तलख तजर्बा हुआ। एक इंजीनियर साहब थे, सिविल इंजीनियर, उनको हमने तरगीब दी कि भाई आपको अल्लाह ताला ने रिस्क की भी फराखी दी है और इज्जत भी है, सब कुछ है, आपने फर्ज हज नहीं किया तो आप फर्ज हज कर लें। उसने बात कही कि ठीक है जी, चुनाचे उसने हज के लिए पैसे दे दिए।
और हकूमती सतह पे जो लोग आते हैं हज के लिए, हज स्कीम के तहत, उसका नाम भी अप्रूव हो गया, उसने तैयारी भी शुरू कर ली। अल्लाह की शान देखें, कहते हैं ना कि बुरा साथी कई मर्तबा बंदे को इस तरह डस लेता है जिस तरह के सांप बंदे को डस लेता है। उसके आने की तैयारी थी, लोग मिलने के लिए आ रहे थे कि जी कल फ्लाइट है, पासपोर्ट बन गया, टिकट बन गई। उसका सगा भाई जो फिस्को फजूर में उससे बड़ा हुआ था, मिलने के लिए आया और आके उसने एक जहरीली बात कही कि तुम हार्ट के पेशेंट हो, देखना वहीं कहीं सड़क के किनारे ना पड़ा होना। ओह, इस बंदे के दिल में ये बात ऐसी बैठी, इसने इरादा कर लिया कि मैंने हज पे नहीं जाना, इरादा कर लिया कि हज पे नहीं जाना। बड़ा समझाया उसको, फोन पे कहा कि भाई कल फ्लाइट है, आप जाओ। कहते नहीं जी, मैंने नहीं जाना, पैसे अगर हुकूमत रिफंड नहीं करती तो मैं पैसे की कुर्बानी दे दूंगा, मैंने हज पे नहीं जाना। अल्लाह की शान, वो हज भी नहीं गया, महरूम हो गया। उसकी वापसी की जो तारीख थी ना, फर्ज करो दो तारीख थी उसकी वापसी की, किसी महीने की मैं मिसाल दे रहा हूं, तो दो तारीख तक वो ठीक रहा और तीन तारीख को उसको हल्के ऐसा कोई बुखार सा हुआ या कुछ हुआ और चार तारीख को उसकी वफात हो गई। इसका मतलब यह है कि अगर वो हज के लिए आता तो पूरा हज करके अपने गुनाह बख्शवा के वापस जाता और उस वक्त उसकी मौत आती। कहते हैं कि वक्त मौत के दो वक्त बड़े अच्छे हैं, या तो रमजान के बाद आए या फिर ज़िलहज्जा के बाद आए। या बंदे ने रमजान गुजारा हो फिर मौत आए, या हज की हुई हो और फिर उसे मौत आए, ये बेहतरीन औकात है मौत के। अल्लाह ने उसका मुकद्दर ऐसे लिखा था कि उसने आके हज करके बख्शवा के वापस जाना था और उसकी मौत आनी थी। और अल्लाह की शान के भाई की एक यानी बात जो थी वो उसको लेके बैठ गई और वो हज फर्ज हज से महरूम, और लाखों रुपए उसके अकाउंट में थे, इस दुनिया से चला गया। तो माल के जरिए अगर हज होता तो ये बंदा हज कर लेता, मगर नहीं, हज आमाल के जरिए से। चुनाचे हमें एक मरतबा जहानिया जाने का मौका मिला, वहां एक मदरसा है तो वहां बुखारी शरीफ की इख्तितामी तकरीब में बुलाते रहते हैं वो। एक मरतबा जाना हुआ तो हमारे जो ताल्लुक वाले थे वो कहने लगे, हजरत मेरा एक कजन है जो इस शहर का MNA है, है वो लंदन का पढ़ा हुआ, लेकिन जब वहां से पढ़ के आया तो वहां की अय्याशियों को अपने साथ लेके आया, बुरी आदतों को। और कितना अमीर आदमी कि उसके वालिद ने जमीन बेची जिस पर शहर बसा, पूरा का पूरा शहर। तो इतना अमीर आदमी तो होगा ना, और उनके बागात और उनके मिले और पता नहीं क्या क्या उनकी आमदनी के जराए थे। है आदमी बहुत अच्छा और इस वक्त वो MNA भी है, आप उसके लिए दुआ कर दें। मैंने कहा भाई ऐसे करें कि जाएं तो उनको मेरे सलाम देना और इतना कह देना कि भाई पीर साहब आए थे, उन्होंने सलाम दिया, वापस आ गए। अगले साल जब गए तो
तो अगले साल वही आदमी जिसने मुझसे बात की थी बड़ा खुश, और जी मैंने पिछली दफा उनको आपके सलाम दिए थे, वो थोड़ी देर सोचते रहे और कहने लगे यार आइंदा तेरे पीर साहब आए तो मुझे मिला देना उनसे, तो आपके पास अगर वक्त हो तो 10 मिनट उसे दे दें। हमने कहा ठीक। चुनाचे जब मजलिस हो गई, तकरीब हो गई, तो फिर उसके बाद फरागत थी, वो उसको बुला के ले आए, तो MNA साहब मदरसे में आ गए। उलमा भी हैरान कि ये अल्लाह का बंदा तो कभी मस्जिद में नहीं देखा, इधर उधर नहीं जाता आता सिवाय इस्लामाबाद के चक्कर लगाने के, तो ये मदरसे में कैसे आ गया। वो आके थोड़ी देर बैठा, इस आजिज ने कुछ तौबा के उन्वान पे गुफ्तगू की, और जब बात खत्म की 5-7 मिनट की बात थी, तो वो मुझे कहने लगा कि पीर साहब तौबा तो वो करेगा कि जिसके कुछ नेकियां हों कुछ गुनाह हों, तो भाई वो गुनाहों से तौबा कर ले और नेकियां करे, और जिसके हो ही गुनाह वो क्या करे। मैं समझ गया कि ये अब क्या कहना चाहते हैं। मैंने उसे बात समझाई, मैंने कहा देखो भाई नेकी को मुसल्ले के साथ सिर्फ अटैच नहीं करना चाहिए कि मुसल्ले पे बैठ के नमाज पढ़ो तो नेकी, तिलावत करो तो नेकी, तस्बीह पढ़ो तो नेकी, इसके अलावा भी तो नेकियां होती हैं ना, वो तो पूरी जिंदगी में नेकियां होती हैं। कहने लगा क्या मतलब। मैंने कहा देखें आपके पास लोग अपनी परेशानियां लेके आते हैं, आप इंसानियत के नाते उनकी हेल्प करते हैं, उनकी परेशानियां खत्म करते हैं, ऐसा होता है। कहने लगा हाँ बहुत होता है, मैंने कितनी बेवाओं की बच्चियां थी उनकी शादी करवाई, कितने जॉबलेस थे नौजवान उनको नौकरियां लेके दी, कितने लोगों में झगड़े थे मैंने उनके दरमियान सुलह करवाई। मैंने कहा ये सब नेकी का काम है। इसका मतलब ये हुआ कि आपके नामे अमाल में भी नेकियां भी हैं और बुराइयां भी हैं, तो बस बुराइयों से तौबा करनी है। कहने लगा जी कैसे करें। हमने उसे वही बैत के जो कलिमात थे पढ़ा दिए और कल पे अल्लाह अल्लाह निशानदही कर दी, वापस आ गया। अब अल्लाह ताला की शान देखें कि ये बंदा उठ के जब घर गया वहां से, तो घर जाते ही इसने बीवी को पहली बात ये कही कि वो जो फ्रिज में शराब की बोतलें पड़ी हुई हैं ना वो सब तोड़ दो। बीवी हैरान कि ये बंदा तो पेप्सी और कोक की तरह शराब पीने वाला था और ये मुझे खुद कह रहा है कि बोतलें तोड़ दो। उसने बोतलें तोड़ दी सारी। दूसरे दिन इसके पास 5-7 ऐसी औरतों का आना जाना था जो इसकी लिए गुनाह का सबब बनी हुई थी, लेकिन ये अपने इलेक्शन और उनके काम उनके जिम्मे शोभा खवाती। इसने उन सबको बुलाया और बुला के कहा कि भाई आप में से हर एक को मैं 5-5 लाख रुपया दूंगा, अपना घर बनाओ और अपनी जिंदगी गुजारो, मेरी जिंदगी से आउट। बीवी कहती है मुझे यकीन नहीं आता था कि जो बंदा जब चाहता जिसको बुला के उसके साथ वक्त गुजारता था, मैं देखती भी थी लेकिन बोल नहीं सकती थी, आज ये खुद उनको बुला के कह रहा है कि जाओ मेरी जिंदगी से आउट हो तुम। कहने लगा उसके बाद तीसरा काम क्या हुआ कि मगरिब के वक्त एक दिन मुझे कहने लगा कि मेरा नमाज पढ़ने को जी चाह रहा है। लो जी इस बंदे ने घर में मगरिब की नमाज पढ़ी। अब वो देखो जो असरात थे ना तौबा के बैत के, वो अब जाहिर होने लगे। कहने लगे एक हफ्ता गुजरा, ये बंदा खबरें सुन रहा है, खबरों में बताया गया कि हाजियों का पहला जहाज रवाना हो चुका, हज फ्लाइटें शुरू हो गई। ये मुझे कहते हैं कि हज मेरे ऊपर भी फर्ज है, मैंने कभी भी नहीं किया, तो मैं हज ना कराऊं। बीवी कहती है मैंने कहा जरूर करें। कहते वही बैठे इसने खून मिलाया मिनिस्टर को मजहबी अमूर का। कहने लगा मेरा भी यार दिल कर रहा है हज करने को।
लेकिन कोई दरखास्त वगैरह तो दी हुई नहीं। उसने कहा जी आपको दरखास्त की क्या जरूरत है, आप MNA हैं। और ये बंदा पता नहीं कितनी दफा MNA बन चुका था, कबूलियत अवाम में इतनी थी कि लोग कहते थे अगर ये खंबे को खड़ा कर देना इलेक्शन पर अपनी तरफ से तो खंबा भी MNA बन जाएगा। वजह क्या थी कि माल पैसे वाला बंदा था, तो इसको खुद माल खाने की हवस नहीं थी। ये सारा दिन अपने ड्राइंग रूम में बैठ के लोगों के मसले सुनता बताता, और पुलिस वाले भी बात मानते थे कि भाई इसने हर दफा तो MNA बनना है, हम अगर इसकी बात नहीं मानेंगे तो ये हमें यहां से छुट्टी करवा देगा। अब इसका सारा दिन लोगों के कामों में, और लोग कहते जी जब काम हमारे करते हैं तो वोट तो हम इसी को देंगे। ये पता नहीं 5 या 6 दफा या 7 दफा मुमकिन है MNA बनता रहा, हत्ता के मुल्क की एक पार्टी बड़ी दूसरी पार्टी बड़ी ये ना इधर था ना उधर था, ये इंडिपेंडेंट खड़ा होता था और हर दफा बनता था। तो आने वाली पार्टियां भी इसके साथ बना के रखती कि सीट तो इसकी पक्की है। तो ऐसा रेस्पेक्टेड बंदा था, समझदार था, पढ़ा लिखा था। बहरहाल इसने जब फोन किया तो उसने कहा जी आप MNA हैं, आपको तो हम स्पेशल तरीके से अभी भेज देंगे किसी नाम यानी किसी हज फ्लाइट पर। इसने कहा फिर उसने कहा जी आप जब तैयार हो जाएं मेरे पास इस्लामाबाद आ जाएं ब्रीफकेस लेकर। 2 दिन बाद इसने तैयारी की, ब्रीफकेस लिया, इस्लामाबाद चला गया। वो मिनिस्टर साहब जो थे मजहबी अमूर के, उन्होंने इसके सारे कागजात मुकम्मल करवा के इसको भेज दिया। लो जी ये बंदा हज पे आ गया। अब हज पे जब आया तो खिदमत का एक जज्बा होता है बंदे में फितरी तौर पे। ये बंदा अपने हाजियों के साथ ऐसे रहा जैसे कि उनका कोई नौकर और खादिम होता है। इसकी खिदमत कर रहा है, उसकी खिदमत कर रहा है, उसकी खिदमत, और किसी को तारुफ ही नहीं करवाया इसने पूरा अपना। मिट के हज किया इसने, शायद मिट के हज करना अल्लाह को पसंद आ गया। बहरहाल इसी दौरान इसने हज भी किया। फिर इसने सोचा मैंने नबी अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिरी देनी है, और हदीस पाक में पढ़ा कि भाई नबी अलैहिस्सलाम के पास एक बंदा आया था जो बिल्कुल साफ था, तो नबी अलैहिस्सलाम ने चेहरा एक तरफ कर लिया था। तो उलमा ने लिखा है कि जो इस वक्त भी कलमा पढ़ने वाला वहां इस हाल में जाए तो क्या पता अल्लाह के नबी चेहरा दूसरी तरफ कर ले। इसने कहा कि नहीं मुझे सुलह करनी है अपने महबूब से। इसने नीयत कर ली चेहरे पे सुन्नत सजाने की, और ये गया और इसने जाके वहां हज किया, मदीना तैयबा हाजरी दी, वापस आ गया। अल्लाह की शान देखें, जब वापस पहुंचा तो लोग मिलने वाले बड़े। 1-2 दिन तो बहुत हंगामा रहा, लोग आते थे जाते थे। 3रे दिन असर की नमाज ये पढ़ रहा था कि बाहर बेल हुई। इसने अपने बंदे को कहा कि भाई जाओ देखो कौन है। उसने कहा जी शहर के उलमा आए हैं आपको मुबारकबाद देने के लिए। असल में उलमा ने मिलकर मशवरा किया, भाई अब तक तो इसकी जिंदगी बिल्कुल ही और तरह की थी, शराबी थी, शबाबी थी, और हमारी से बनती नहीं थी। अब ये हज करके आया है तो अब हमें चाहिए हम मुबारकबाद देने जाएं। तो शहर के कोई 25-30 उलमा आ गए मिलने के लिए। ये कहते हैं उनको कि अच्छा इनको बिठाओ और मैं नमाज मुकम्मल करके उनसे मिलता हूं। जब उसने नमाज मुकम्मल कर ली तो ये उनको गया जाके अपने गेस्ट रूम जो था उसमें मिला, ड्राइंग रूम में, बड़ा खुशी खुशी, और सबको कहने लगा जी आप बैठे, मैं आप लोगों के लिए जमजम खजूरें लाता हूं, फिर मैं आपको हज की तफसील बताऊंगा। लो जी उलमा इंतजार में। अंदर गया, अंदर जाके बीवी को कहता है कि उलमा आए हैं उनके लिए जमजम खजूरें दे दो। तो अब वो छोटे छोटे कपों में जमजम डालने लगी, और ये वहीं चारपाई पर बैठकर हाथ में तस्बीह थी और जिक्र कर रहा था। जब बीवी जमजम और खजूरें लेकर आई, क्या देखती है कि खामिद फौत हो चुका, उसकी रूह परवाह करती।
मौत का वक्त इसका अटल था और यही था। अल्लाह का इस पर फजल हुआ कि अल्लाह ने हज से पहले बड़े बड़े कबायर से भी तौबा की तौफीक दे दी, सुन्नत की भी तौफीक दे दी, हज भी कबूल फरमा लिया और इस बंदे को बावजूद मौत आई, नमाज पढ़ के हाथ में तस्बीह जिक्र करते करते अल्लाह ने इसको अपने पास बुला लिया। ये मकबूल हज होती है। तो ऐसा भी होता है कि हज की दरखास्त दी हुई, हज पे जाने की डेट आ गई और बंदा इनकार कर देता है, जी मैंने हज पे नहीं जाना, और उसको नहीं पता कि ये मेरे जिंदगी का आखिरी मौका है, हज के दो दिन बाद तो मैंने दुनिया से जाना ही है। उसको बुरी सोहबत ले बैठी और भाई की वजह से वो महरूम हो गया, और इसको किसी अल्लाह के नेक बंदे की सोहबत ऐसी लगी कि अल्लाह ने इसका आखिर अंजाम अच्छा कर दिया। हमें क्या पता हमारी जिंदगी का वक्त कब आना है। हम तो हज इसी तरह ही करें ना कि जैसे अल्लाह ने हमें जिंदगी में एक मौका और दे दिया, बस अब इस मौके को खूब अल्लाह से कमा लें, लिहाजा इस मौके को गनीमत समझे। रोजाना बयान में मुख्तलिफ उनवानात से आपकी खिदमत में मौका ब मौका बातें बताती जाती रहेंगी, अब ये करना है, अब ये करना है। बस आपका ये काम है कि आप अपने इस वक्त को ज्यादा से ज्यादा इबादत में गुजारें, गप्पों में, सियासत में और इधर उधर के तबसरों में अपने वक्त को जाया करने की बजाय बेहतर है कि नमाज में, तिलावत में, जिक्र में, अल्लाह की इबादत में जितना हम वक्त गुजार सकें उतना हमारे लिए बेहतर होगा। अल्लाह ताला हमें इस वक्त को बेहतर से बेहतरीन बनाने की तौफीक अता फरमाए और हमें हिम्मत दे अल्लाह ताला कि हम इसको वाकई हार जीत का मसला समझें और दिल में अहद करें कि अल्लाह हमने जीत के लौटना है, हार ऑप्शन नहीं है इस मामले में, हम हारना नहीं चाहते। हारने का क्या मतलब, खुदा के घर से खाली जाना, बात तो कोई ना हुई ना कि खुदा के घर से तो खाली नहीं ना जाना चाहते। इसलिए दुआ है कि अल्लाह ताला हमें अपने इस घर की कदरदानी की तौफीक अता फरमाए और इस वक्त को हमारे लिए अल्लाह ताला आखिरत की निजात का जरिया बनाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। थोड़ी देर के लिए मुराकबा कर लीजिए, आंखों को बंद कर लीजिए, सर को झुका लीजिए, दुनिया और जो कुछ दुनिया में है उससे हट कट के अल्लाह रब्बुल इज्जत की याद में डूब जाइए। इंसान जब अपने अंदर झांकता है उसे अपनी असल तस्वीर नजर आ जाती है। अपने मन के दरीचे को खोलिए, अपनी असल तस्वीर को देखिए। शुक्र है तेरा खुदाया, मैं तो इस काबिल न था। शुक्र है तेरा खुदाया, मैं तो इस काबिल न था। तूने अपने घर बुलाया, मैं तो इस काबिल न था। मैं के था बेराह तूने दस्तगीरी आपकी, गिर्द काबे के फिराया, मैं तो इस काबिल न था। मुद्दतों की प्यास को सैराब तूने कर दिया, जाम जम जम का पिलाया, मैं तो इस काबिल न था। डाल दी ठंडक मेरे सीने में तूने सा किया,
डाल दी ठंडक मेरे सीने में तूने सा किया, मुल्तजिम पे है लगाया मैं तो इसका बिल न था। तेरी रहमत तेरी शफकत से हुआ मुझको नसीब, गुम्बदे खजरा का साया मैं तो इसका बिल न था। बारगाहे सैयदुल कौनैन में आकर नफीस, बारगाहे सैयदुल कौनैन में आकर नफीस, सोचता हूँ कैसे आया मैं तो इसका बिल न था। शुक्र है तेरा खुदाया मैं तो इसका बिल न था, तूने अपने घर बुलाया मैं तो इसका बिल न था। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। दुआ कर लीजिए, सुभान रब्बी अल वहाब अल्लाहुम्म सल्ली अला सय्यिदना मुहम्मद व अला आल सय्यिदना मुहम्मद व बारिक व सल्लम। ए मालिक, हम आपके आज मिस्कीन बंदे हैं, हमारे गुनाहों को माफ फरमा, खताओं से दरगुजर फरमा, ऐबों की पर्दा पोशी फरमा। अल्लाह हमारी निगाहों को पाक फरमा, दिलों को साफ फरमा, सीनों को अपनी मोहब्बत से लबरेज फरमा, अपने इश्क की आतिश हमारे सीनों में पैदा फरमा, हमारे अंग अंग से अपने जिक्र को जारी फरमा, रुएं रुएं से अपने जिक्र को जारी फरमा, हड्डी हड्डी बोटी बोटी में अपनी मोहब्बत पैदा फरमा। ए करीम आका, हमारी हाजिरी को कबूल फरमा। अल्लाह हम जितने गुनाहों के बोझ उठा कर लाए हैं अपनी रहमत से उनको माफ फरमा। ए अल्लाह हम नादिम हैं, शर्मिंदा हैं, ए अल्लाह अपनी कोताहियों का इकरार करते हैं, मगर मौला हम आपको मनाने के लिए आए हैं, आपसे सुलह करने के लिए आए हैं। मेरे मौला, हम आपके घर से खाली नहीं जाना चाहते, मेहरबानी फरमा दीजिए, हमें अपने दर से खाली न लौटा दीजिए। रब करीम, जिंदगी में कभी भी बेसहारा न फरमा, कभी भी बेआसरा न फरमा, कभी भी अपने दर से दूर न फरमा, हमेशा अपनी रहमतों की ठंडी छांव नसीब फरमा। जो दिल की नेक मुरादें हैं अपनी रहमत से उनको पूरा फरमा। जिन्होंने दुआओं के लिए कहा यह कहना चाहते थे नहीं कह सके, सबके दिलों की नेक मुरादें पूरी फरमा। सल्लल्लाहु तआला अला हबीबिही सय्यिदना मुहम्मद व आलिही व असहाबिही अजमाइन बिरहमतिका या अरहमर रहीम।